Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to Aleha Travel and News. We are sharing with you latest video KLM cabin crew यूनिफॉर्म। हम आपके साथ KLM एयरलाइन के cabin crew का यूनिफॉर्म शेयर कर रहे हैं। KLM जो कि एक इंटरनेशनल फेमस और बहुत बड़ी एयरलाइन है, उनके केबिन क्रू का यूनिफॉर्म हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं, जिसमें आप देखेंगे कि बहुत खूबसूरत डिफरेंट कलर के यूनिफॉर्म आप देख सकेंगे। हमें उम्मीद है कि आपको हमारी ये वीडियो भी अच्छी लगेगी। हम आपके साथ KLM जो कि एक इंटरनेशनल एयरलाइन है, बहुत बड़ी एयरलाइन है, उनके केबिन क्रू का यूनिफॉर्म आपके साथ शेयर कर रहे हैं। प्लीज़ हमारी इस वीडियो को आप लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके साथ ही अल्लाह ट्रैवल एंड न्यूज़ को इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।